लगता है कैबिनेट में, दूसरा एक उसका ड्राइवर का सीडी निकलता है, और साथ में SATA केबल आता है। SATA केबल। ये हमारा मदरबोर्ड। मतलब इस तरीके से आपने यहाँ पर प्रोसेसर लगेगा अपना। यहाँ पर लगेगा प्रोसेसर, यहाँ लगेगी रैम, ये SMPS के लिए स्लॉट होता है। प्लस ये हमारा अभी पहले जैसे आता था तो पहले मदरबोर्ड के अंदर PS2 सॉकेट आते थे, बराबर। अभी कंपनी ने सारे PS2 सॉकेट बंद कर दिए। अब टोटल USB आ गया है। इसके लिए इसके अंदर 2, 4, 6 USB आता है, एक लैन आता है, प्लस साउंड के लिए पोर्ट्स आते हैं, VGA के लिए आता है और एक HDMI।